हेलो दोस्तों, यदि आपको बार बार सर्दी खांसी बुखार की समस्या हो रही हो या आपके बच्चे को हो रही हो तो होम्योपैथी की एक मेडिसिन है ऑसिमम से। इसके बहुत ही फ़ायदे हैं। इसे आप सुबह शाम लीजिएगा 15 बूंद आधे कप पानी में रोज़ लीजिए। और यदि बच्चे को दे रहे हैं तो 5 बूंद देना है थोड़े से पानी में सुबह शाम। इसको लगातार ही यूज़ करिए। ये समस्या आपकी सर्दी जुकाम की समस्या जो है एकदम ठीक हो जाएंगी, बार बार जो होती है वो नहीं होगी। और साथ ही इससे इम्यून सिस्टम भी स्ट्रांग होगा। ये बहुत ही फ़ायदेमंद दवा है। थैंक यू दोस्तों। यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा और लाइक शेयर करिएगा। थैंक यू दोस्तों। कमेंट्स